नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दिव्या माथुर और आप देख रहे हैं शिव 24 न्यूज। तो आइए देखते हैं कुछ खास खबरें। गुजरात के गांधीनगर से रमेश पटेल की खास रिपोर्ट आई है। गांधीनगर के धनब गांव में बारिश की वजह से पूरे गांव की सड़कें नदी जैसी स्थिति हो गई। गांव की सड़कें में जहां भी देखो पानी पानी दिखाई देता है। मालधारी समाज एवं पशुपालकों को भारी परेशानी। कई किसान भाइयों को बाजार एवं खेतों में जाने का रास्ता हुआ बंद। गांव की जनता पानी कम होने का इंतजार कर रही है। ऐसे ही अपडेट के लिए देखते रहिए शिव 24 न्यूज और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।